નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ છ ના હિન્દી વિષયનું તારીખ ઓગણ અઠ્યાવીસ નવ બે હજાર ચોવીસના રોજ પ્રશ્ન બેંક આવી ચૂકી છે તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ છ ના હિન્દી વિષયની પ્રશ્ન બેંકના સોલ્યુશનના વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂઆત કરીએ સોલ્યુશનની પ્રશ્ન નંબર એક સહી વિકલ્પ કર ઉત્તર લિખે વિભાગ એક જેમના ગુણ સાત નંબર એક शिकारी को कहा ले गया अस्पताल नंबर बे दयालु शिकारी चित्रवार्ता में कौन सा मूल्य नहीं है देश प्रेम नंबर तीन शिकारी ने हिरनी को किस से मारा बंदूक नंबर चार गलत जोड़ पहचानिए दीपक अंधेरा नंबर पाँच भलाई करना मेरा स्वभाव है ऐसा किसने कहा नन्ही ने नंबर छ हमें दूसरों के साथ कैसा व्यवहार नहीं करना चाहिए बुरा नंबर सात सबसे छोटा अंक कौन सा है छप्पन विभाग बे जो है तेम नंबर एक जंगल में कौन सा पशु देखने को नहीं मिलता है तोता नंबर बे हिरनी जंगल में क्या नहीं खाती होगी लकड़ी नंबर तरण हिरनी को गोली कहाँ पर लगी थी टांग में नंबर चार मान शब्द का विलोम शब्द अपमान नंबर पाँच नन्ही बिंचू को बचाती थी तब बिच्छू बिच्छू क्या करता था डंक मारता था नंबर छ इनमें से कौन डंक नहीं मारता है तितली नंबर सात दूसरे स्थान में कौन सा शब्द आएगा अट्ठावन विभाग त्र नंबर एक इनमें से कौन सा प्राणी जंगली नहीं है गाय नंबर बे शिकारी हिन्नी को आखिर में कहाँ छोड़ आता है जंगल में नंबर तर नन्ही बिच्छू को बताती थी तब मिचू कहाँ क्या करता था डंक मारता था नंबर चार नन्ही एक खाली जगह थी बतख नंबर पाँच उनतासी के बाद में आने वाला अंक अस्सी नंबर छ बरामदा शब्द का गुजराती क्या होगा वरंडो नंबर सात दयालु शिकारी कहानी में पात्र नहीं है तो जब अवशिष्य વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ની ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેન્ચ સોલ્યુશન તારીખ અઠ્યાવીસ નવ બે હજાર ચોવીસના રોજ હિન્દી વિષયના સોલ્યુશનની પીડીએફ આપણી એપ્લિકેશન ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પરથી મળી જશે અને અહીં વોટ્સઅપ નંબર આપેલો છે તો વોટ્સઅપ નંબર પરથી પણ મળી જશે પ્રશ્ન નંબર બે સહી વિકલ્પ જૂનકર ઉત્તર લીખીએ જેમના ગુણ છ વિભાગ એક નંબર એક ખાલી જગ્યા પ્રકૃતિકા તત્વ નહીં હે ઘર नंबर बे सभी मनुष्य हिल मिलकर किसका निशान लहराएंगे विश्व शांति नंबर तरह फूल हमें जीवन में क्या सीख देते हैं मुस्कुराने की नंबर चार सूरज हर रोज क्या फैलाता है प्रकाश नंबर पाँच दीपक खुद जलकर जगत को क्या देता है रोशनी नंबर छह राग शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा है गे विभाग बे मा नंबर एक आओ हम भी खाल जगह बनकर जग में अपना नाम कमाए इंसा नंबर तराना शब्द का अर्थ क्या है गीत नंबर तरन राष्ट्र में खाल जगह यही कर्म हमारा इक्य नंबर चार दिन मधुर गान कहाँ गूंज रहा है घर घर में नंबर पाँच आंधी और पानी को कौन सहता है फूल नंबर छ गलत जोड़ पहचानिए दीप बारिश विभाग त्रन तेमा नंबर एक एक जगत एक लोक के कवि किस विचार को श्रेष्ठ मानते हैं विश्व बंधुत्व नंबर बी अंधकार को कौन दूर भगाता है सूरज नंबर तीन कौन अपना अंतर जलाता रहता है दीपक नंबर चार जग को रोशन कौन करता है दीपक नंबर पाँच कौन सदा मुस्कुराता रहता नहीं है दीपक नंबर छ जीवन है तो सुख दुख की एक कहानी प्रश्न नंबर मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जीवन दान देना मरने से बचा लेना नया जीवन देना डॉक्टर मरीजों को जीवन दान देता है शर्म से पानी पानी होना बहुत लज्जित होना चोरी पकड़ी जाने पर नौकर शर्म से पानी पानी हो गया विभाग बे लगना खुशी से नाचना वाक्य बन से संगीत सुनते सुनते लोग लगे आदत का गुलाम होना आदत से मजबूर होना वाक्य बन से वह झूठ बोलना छोड़ नहीं सकता क्योंकि वह आदत का गुलाम है विभाग अनसुनी करना ध्यान न देना मां की बात अनसुनी करके तुमने अच्छा नहीं किया जीवन दान देना मरने से बचा लेना नया जीवन देना डॉक्टर मरीजों को जीवन दान देता है विभाग चार मन डोलना विचार बदलना वाक्यवन से डॉक्टर ने मना किया था फिर भी मिठाई देखकर मेरा मन डोल गया आदत का ग़ुलाम होना आदत से मजबूर होना बन से वह झूठ बोलना छोड़ नहीं सकता क्योंकि वह आदत का गुलाम है विभाग पाँच वचन देना वादा करना वाक्य बन से राजा दशरथ ने रानी के, के को तीन वचन दिए थिरकने लगना खुशी से नाचना वाक्य बन से संगीत सुनते सुनते लोग थिरकने लगे प्रश्न नंबर चार घटनाओं को उनके सही क्रम में लिखिए जमुना गुण पाँच विभाग एक पहलो ऑप्शन नन्ही ने बिच्छू को दलदल दल में फंसा हुआ देखा नंबर बे नन्ही बिच्छू की आवाज सुनकर दौड़ दो, दौड़ती आ गई नंबर तीन नन्ही ने बिच्छू को दलदल दल से निकालकर सूखे स्थान पर रख दिया नंबर चार बिच्छू ने नन्ही को डंक मार दिया नंबर पाँच नन्ही अपनी माँ के पास चली गई चलो विभाग बे माँ नंबर एक जंगल में वह एक सुंदर हिरनी देखता है नंबर बी हिरनी से उस समय एक शावक को जन्म दिया था नंबर त्रह गोली हिरनी की टांग में लगती है नंबर चार शिकारी को यह दृश्य देखकर बहुत पछतावा होता है नंबर पाँच शिकारी हिरनी को फिर से जंगल में छोड़ आता है विभाग त्राउंड मा जुइए नंबर एक एक दिन मानसरोवर में दो हंस वहाँ आ पहुँचे नंबर बे कछुए और हंस में मित्रता हो गई नंबर तरन शर्त यह है कि पूरे रास्ते में तुम बात नहीं करोगे नंबर चार गांव के ऊपर से हंस और कछुआ उड़ रहे थे नंबर पाँच बच्चे अचरज से चिल्लाने लगे विभाग चार नंबर उड़ते कौवे को बहुत प्यास लगी नंबर बे पानी की खोज में कौवा इधर उधर देखने लगा नंबर त्री सोचते सोचते उसे एक तरकीब सूझी नंबर चार मटके के पास कंकड़ पड़े थे नंबर पाँच मटके में कंकड़ डालने से धीरे धीरे पानी ऊपर आ गया विभाग पाँच जो है थे मैं नंबर एक चीटी पत्ते पर बैठ गई नंबर बे कबूतर ने पत्ते को किनारे पर रख दिया नंबर तीन शिकारी कबूतर पर निशाना लगाता है नंबर चार चीटी ने शिकारी के पैर पर डंक मारा नंबर पाँच बंदूक की आवाज से कबूतर उड़ गया प्रश्न नंबर पाँच वाक्य में उचित विराम चिन्ह लगाइए किन ही तीन जमना गुण तरण जो ये विभाग एक नंबर एक चाचा जी आप चित्रकार कैसे बन गए प्रश्न नंबर बी अरे उदगार्जिन कितना सुंदर बालक है उदगार्जिन नंबर तरण राम अल्पविराम सीता और मोहन घर गए पूर्ण विराम नंबर भी, विभाग बे भी, तेम नंबर एक सूर्यकांत त्रिपाठी का उपनाम निराला अवतरण चिन्ह में है पूर्ण विराम नंबर बे भी, बिच्छू को शैतानी सूची पूर्ण विराम नंबर तरण तुम कहाँ रहते हो प्रश्न चिन्ह विभाग तरण तिमा नंबर एक नन्ह बोली अल्प विराम भलाई करना मेरा स्वभाव है पूर्ण विराम नंबर बे सब के जीवन में सुख दुख आते रहते हैं पूर्ण विराम नंबर त्र गांधी जी ने कहा कि अवतरण चिन्ह प्रार्थना ही आत्मा की खुराक है पूर्ण विराम अवतरण चिन्ह पूरा विभाग चार तिमा नंबर एक माँ में उसी उसकी गंदी आदत छुड़ा कर रहूँगी तो माँ पी अल्प विराम पूर्ण विरम माता पिता की सेवा करना करनी चाहिए पूर्ण विरम नंबर त्राम हे भगवान अल्प यह भगवान यह क्या हो गया प्रश्न चिन्ह विभाग पांच नंबर एक अवतरण चिन्ह में सबकी दुनिया एक कविता के कवि है अवतरण चिन्ह पूरा ડેસ દ્વારિકા પ્રસાદ માહેશ્વરી પૂર્ણ વિરામ નંબર બે જોર કાં ધમાકા હુઆ પૂર્ણ વિરામ નંબર ત્રણ યહ કોન હે પ્રશ્ના ચિહ્ન તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી એકમ કસોટીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે